हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास 1 का चैप्टर 7 वंस आई सॉ अ लिटिल बर्ड। इसको मैं हिंदी में एक्सप्लेन करूँगा और इसके क्वेश्चन आंसर भी करवा दूँगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। वंस आई सॉ अ लिटिल बर्ड, सिंग एंड एंजॉय। वंस आई सॉ अ लिटिल बर्ड, कम हॉप हॉप हॉप। आई क्राइड लिटिल बर्ड, विल यू स्टॉप स्टॉप स्टॉप। एक बार मैंने छोटी सी चिड़िया देखी, वो फुदकती फुदकती मेरे तरफ आ रही थी। आई क्राइड, मैं चिल्लाया। लिटिल बर्ड, छोटी चिड़िया। विल यू स्टॉप स्टॉप स्टॉप, रुको रुको रुको। आई वॉज गोइंग टू द विंडो, मैं विंडो के पास गया। टू से हाउ डू यू डू, कहने के लिए कि तुम कैसी हो। बट ही shook his tail and he flew, उसने अपनी पूंछ को हिलाया और वह उड़ गई। ये पोएम छोटी सी थी और ये ख़त्म हो गई। चलिए आगे चलते हैं। ये न्यू वर्ड्स हैं। बर्ड्स, हॉप, स्टॉप, टेल, विंडो। लेट्स रीड, इसे आप पढ़ सकते हैं। द बर्ड्स फ्लाइज आउट ऑफ द विंडो, मस्ट स्टॉप कटिंग ट्रीज, वी मस्ट कटिंग स्टॉप ट्रीज। तो इसमें आपके न्यू वर्ड्स भी आ रहे हैं, बर्ड, विंडो, स्टॉप। चलिए आगे चलते हैं। रीडिंग इज फन, रीडिंग ही फन है। व्हाट डिड द चाइल्ड सी, चाइल्ड ने क्या देखा। ही सी द बर्ड्स। व्हाट वाज द लिटिल बर्ड्स डूइंग, बर्ड, छोटी चिड़िया क्या कर रही थी। द स्मॉल बर्ड्स कम हॉप हॉप हॉप। लेट्स टॉक, इसके बारे में बातचीत करो। डू यू सी एनी बर्ड्स अराउंड योर स्कूल और योर हाउस, क्या आपने कभी कोई चिड़िया को आपने कभी अपने स्कूल या घर के पास देखा है। देखा हो तो आप यस कर देंगे। हैव यू ट्राइड टॉकिंग टू देम, आपने कभी उनके साथ बात करने की कोशिश की है। आपने यस की हो तो यस, नहीं की हो तो नो। आगे चलते हैं। लेट्स डू, आपको करना है। ज्वाइन द लेटर्स फ्रॉम अ टू जेड, ए टू जेड। देखिए यहाँ पे ए बी सी डी ई एफ जी एच आई, ये सारे लेटर हैं जेड तक। तो आपको यहाँ पे जो लाइन है आपको इसे पेंसिल से ट्रेस करना है पूरा, जैसे इसमें ट्रेस हुआ है, डॉट डॉट है, इन्हीं के ऊपर चलाना है और जो अक्षर हैं इनसे आपको मैच करना है। जैसे ए से लेके बी तक लाइन ड्रॉ करनी है, डॉटेड लाइन्स के ऊपर ही चलाना है। चलिए आगे चलते हैं। ट्रेस ओवर द डॉटेड लाइन्स एंड लेटर, नाउ कलर द स्टार्स। आपको इनको जो डॉटेड लाइन है इनके ऊपर आपको पेंसिल चलानी है, उसके बाद इनको अलग अलग कलर भर देने, इनके अंदर फिल कर देने। जैसे एम है, एम के ऊपर डॉटेड लाइन है, आपको उसके ऊपर अपनी पेंसिल चला देनी है। और स्टार के ऊपर भी उसके बाद रेड कलर ले लीजिए, येलो, जो मन में आए वो कलर कर दी, सब में अलग अलग कलर। से दीज वर्ड्स अलाउड एंड टॉक अबाउट द पिक्चर, देन टिक द राइट कलर। यहाँ पे कलर दिए गए हैं तो आपको यहाँ पे टिक करना है। यहाँ पे हाउस है, हाउस का फोटो, इस हाउस में कौन सी क्या कलर है। द रूफ इज पिंक या ब्लू, रूफ किस कलर की है, पिंक है या फिर ब्लू है। देखिए आप बताइए, पिंक कलर की है। उसके बाद द वॉल्स आर येलो या फिर रेड, येलो है। द विंडोज आर ग्रीन या ब्राउन, ग्रीन है या फिर ब्राउन है। तो विंडोज किस कलर की है, ब्राउन कलर की। द डोर इज ब्लू या ग्रे, डोर किस कलर का है, डोर ब्लू कलर के हैं दोनों। द डस्टबिन इज पिंक या फिर ग्रीन, डस्टबिन पिंक है या फिर ग्रीन है। तो डस्टबिन देखिए पिंक है। द प्लांट्स आर ग्रीन या ऑरेंज, प्लांट्स ग्रीन है या फिर ऑरेंज। तो प्लांट्स ग्रीन है। द फ्लोर इज ग्रे या ब्राउन, ब्राउन है, जो फ्लोर है वो ब्राउन है या फिर ग्रे है।
आपको वो देखना है तो फ्लोर ग्रे है। तो आगे ये चैप्टर है मिट्ठू एंड द येलो मैंगो, इसको हम दूसरे वीडियो में कवर करेंगे। बस आज के लिए इतना ही। हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। थैंक यू।